नात पढ़ने से पहले एक मतला एक शेर आपके अदालत में पेश कर रहा हूँ, बतौर खास मुलाहिजा फरमाए। हिजरत की ही शब बहार में मेरे हिजरत के शब बहार में मेरे हिजरत के शब बहार में मेरे आका ने आराम किया, आका ने आराम किया। हिजरत की शब बहार में मेरे आका ने आराम किया, आका ने आराम किया। हिजरत की शब बहार में हिजरत की शब बहार में आका ने आराम किया। बकरी और कबूतर ने भी कबूतर ने भी अपना अपना काम किया, अपना काम किया। हिजरत के शब बहार में मेरे आका ने आराम किया, आका ने आराम किया। मकड़ी और कबूतर ने भी अपना अपना काम किया, अपना अपना काम किया। होगी नमाज हरम में कह दो, होगी नमाज हरम में कह दो, मक्का के चौधरियों से, मक्का के चौधरियों से। होगी नमाज हरम में कह दो, मक्का के चौधरियों से, मक्का के चौधरियों से। होगी नमाज हरम में कह दो, अरे था जो उमर इस्लाम का दुश्मन, अरे था जो उमर इस्लाम का दुश्मन, उसने कबूल इस्लाम किया। अरे था जो उमर इस्लाम का दुश्मन, उसने कबूल इस्लाम किया, उसने कबूल इस्लाम किया। हिजरत के शब बहार में मेरे